सो हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। तो गाइस आज मेरे ब्लॉग का पहला दिन है। मुझे नहीं पता क्या एक्सपीरियंस कैसा रहेगा, लेकिन देखते हैं कैसा रहता है। आज हम जाएंगे शिव मंदिर, देखते हैं, आपको भी दर्शन कराते हैं भोलेनाथ की। गाइस मेरा पहला ब्लॉग है, तो फुल सपोर्ट करना। सुबह सुबह का टाइम है तो आपको आवाज़ भी थोड़ी ऐसी दिखाई देगी। रोड भी बहुत ख़राब है, थोड़ा आराम से चलेंगे। और हेलीमेंट थोड़ा सा जो है गीला है, जिसकी वजह से बहुत गीला हेलीमेंट कुछ नहीं कह सकते। मेरा पहला ब्लॉग है तो मुझे ढंग से तो बनेगा नहीं, पर आप थोड़ा सा सपोर्ट दिखाना ताकि मैं आगे को अच्छे से बना पाऊँ। प्रॉब्लम हो रही थी, एलिमेंट खेल तो बहुत रहा। सो गाइस जैसा कि आपको पता ही है, पहला व्लॉग है। आज आप मंदिर चलते हैं, सुबह सुबह का टाइम है। क्या ही बोले, वो बहुत खराब है। गंदा मोड़ है, आराम से हाथ में निकालना पड़ेगा। रोड की हालत बहुत ख़राब है, गिरने का बहुत ज़्यादा डर है। मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ।
से कर रहा हूँ, क्वालिटी नहीं दिखाई देती होगी। देखते हैं क्या सीन रहता है यार। रोड क्या है, बहुत पसंद है। तो मेन रोड भी आने वाला है, चलते हैं। अंदर सुबह सुबह रोड, अरे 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 अरे। सुबह ऐसी हो रहा है, हेलमेट परवा नीचे गिर रहा है। तो मैं पहले बाइक को साइड में रोक लेता हूँ और हेलमेट को सेट कर लेता हूँ, फिर आगे मुझे यहाँ पे बाइक रोक लेते हैं थोड़ी सी। चलते हैं मंदिर की ओर। रोड में गड्ढे भी बहुत हैं। आज हम दिखाने वाले हैं आपको शिव मंदिर चमत्कारी। तो गाइस जो शिव मंदिर है, चमत्कारी मंदिर है, वहाँ पर जो इच्छा करता है पूरी करती है। आपको दिखाते हैं, बहुत पास में आकर नीचे मंदिर है, यहाँ से दिखाई नहीं दे रहा होगा, सामने चल के दिखाता हूँ। तो हम मंदिर पहुंच गए हैं, साइड में मंदिर है। बाइक साइड में खड़ी करते थे, चलते हैं। पहुंच गए हैं, बाइक यहीं पे यहाँ पर ही ले चले। भाई सोच रहा हूँ बाइक पर ही ले चलता हूँ, यहाँ पर भी क्या खड़ी करनी है, वहाँ पर रखते हैं मंदिर के गेट के पास।
सो गाइस वो सामने रहा मंदिर। तो चलते हैं, देखते हैं ऐसे ही रहता है अपनी बाइक। चलते हैं। यहाँ पर पीने का पानी आता है, तो वहाँ पर काम भी चल रहा है। अंदर तक चले जाते हैं तो दिखाते हैं आपको। सो गाइस चलते हैं मंदिर, दर्शन कराते हैं, आपको दर्शन कराते हैं। सो गाइस हमने भोलेनाथ के दर्शन कर लिए हैं, अब घर की ओर चलते हैं। सो गाइस अब हम आ चुके हैं, भोलेनाथ के दर्शन कर चुके हैं, तो अब चलते हैं घर की ओर। तो चलिए। सो गाइस अब चले घर को भोले बाबा के दर्शन करके। बताना कमेंट में जरूर कि आपको भोले बाबा मंदिर कैसा लगा, अच्छा लगा कमेंट में जरूर बताना। तो गाइस तो मेरा पहला व्लॉग है, तो मैं थोड़ा नर्वस हूँ। बाइक हमेशा आराम से चलानी चाहिए, ज़्यादा स्पीड में नहीं चलाया करें। घर पर हमारा कोई ना कोई शिकार कर रहा है दिमाग से। जैसा कि आप जानते हैं मेरा पहला ब्लॉग है, तो मुझसे गलती भी बहुत हो रही होगी, तो पहला ब्लॉग है, थोड़ा सपोर्ट करना ताकि मैं और भी ब्लॉग बना सकूँ।
जैसा कि आप देख ही पा रहे होंगे मेरे जो बाइक का मीटर है डिस्प्ले वो वर्क नहीं कर रही है, वो खराब हो चुकी है, तो कुछ मिलेगा नहीं, तो मेरा ध्यान होता है। रोड बहुत खराब है, गिरने का बहुत चांसेस होते हैं, आराम से निकालने पड़ेगी। बाइक पूरी हिल जाती है। यहाँ से बाइक आराम से निकालनी पड़ेगी, गिर भी सकते हैं। गाइस गाइस अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना चैनल को और कमेंट में लिख देना और वीडियो को शेयर करना मत भूलना। गाइस हम पहुंच चुके हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, मेरा ब्लॉग अच्छा लगा तो कमेंट में लिख देना। सो बाय बाय।